मेरा नाम है लुई। आज देखो मेरा बर्थडे हुआ था। देखो कितना अच्छा डेकोरेशन हुआ है। देखो अभी मेरा अंकल आंटी कैसे मुझे गिफ्ट दे हैं। चलो हम इसको खोलते हैं। हाँ, और एक बात याद रखना, लुई लाइफस्टाइल को तो लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए तो जरूर करना। थैंक यू। चलो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, ठीक है? देखो ये फ्रेंड मुझे देता, उसका नाम है फलक। चलो इसको खोल देते पहले। वाह वाह, ये है चॉकलेट। वाह कितना अच्छा है ये चॉकलेट। देखो इसको हम इधर रख देते हैं। चलो नेक्स्ट ओपन करते हैं। देखो दोस्तों, वाव ड्रेस। चलो खोल के देखती हूँ थोड़ा कैसा है उसका डिजाइन। पर्पल है ना, पिंक है, देखते हैं। पिंक, मुझे ये कलर बहुत अच्छा लगा। देखो दोस्तों, ओ वाह, और प्यार तो देखते हैं। थैंक यू चिन्नू आंटी। ये देखो वो दूर में जो रहती है ना, लास्ट आंटी वही मुझे यही वाला दी है। चलो इसको खोल देते हैं। देखो दोस्तों, इसको खोल देते हैं। खोलते हैं। वाह, ये देखो कैसे डेयरी मिल्क चॉकलेट है। देखो डेयरी मिल्क है। रुको मैं आपको दोस्तों पास से दिखाती हूँ। देखो देखे। चलो नेक्स्ट खोलते हैं, ठीक है? चलो हम किसको खोलेंगे? हाँ, इसको खोलते हैं। चलो रेडी स्टेडी एंड गो। चलो फ्रेंड देते हैं, ठीक है? वाह देखो दोस्तों, देखो कि ये टिफिन बॉक्स है। अच्छा आपको दिखाई नहीं दे रहा? ठीक है, मैं खोल के दिखाती हूँ। हे देखो, मेरे से एक खोल गया है। वाह देखो इसके ढक्कन में कितना फ्लावर है। देखो मैं सीधा दिखा देती हूँ। देखो और देखोगे है, ये देखो छोटू सा। वाह ये तो ठीक है जैसे चलो बंद कर देते हैं वापस, फिर इसको स्कूल में जरूरत होगा। ठीक है दोस्तों, इसको अभी बंद कर देती हूँ। तो नेक्स्ट खोलते हैं। दोस्तों चलो हम किसको खोलेंगे? बड़ू सा खोलते हैं। चलो ऐसे निकालिए। ओके दोस्तों, अरे इधर एक चिप निकला है। निकल जाए, अगर निकालती हूँ। और तो निकाले, ठीक है? 1 2 3 गो। पता नहीं चलना मुझे। ओ वाह, देखो क्या है, इतना बड़ा सा। ये कौन सा है पता है? देखो दोस्तों, इस खोलते हैं। वाह देखो क्या है। वाह ये देखो कितना क्यूट डॉग है। कितना मुझे पसंद है
सॉरी। तो देखो, वाह, देखो दोस्तों, देखे, वाह। चलो नेक्स्ट खोलते हैं, चलो इसको खोलते हैं। अरे खोल जा क्यों? वाह, देखो ये जय आंटी मुझे दी है। वाह, ये तो स्कॉट है। और ये क्या है? वाह, ये तो टॉप है। थैंक यू जय आंटी। चल नेक्स्ट खोलते हैं। ये देखो, गांव से बड़ा दीदी ये भेजी थी। चलो इसको खोलते हैं। वाह, ये तो एक वही वाला ड्रेस है। चलो इसको मैं थोड़ा देखती हूँ। वाह, बड़ा दीदी, चलो नेक्स्ट। ये देखो अंकल के हैं। देखो, इसमें सब ना मैं खोल के दिखाती हूँ, आपको पता नहीं चल रहा है क्या है। ये देखो एक कॉफी का है, जो क्या बोलते हैं इसको? हाँ, ये बोला कप। कप ना, इसमें सब दूध सब पीना है। देखो, तो इसको मैं इधर रख देती हूँ। नेक्स्ट, ये देखो फलक का है। वाह, देखो ये फलक का मम्मी पापा ये ड्रेस लेके आए थे। देखो, पहले पैंट निकाल दे, पैंट ड्रेस से बहुत ज्यादा बड़ा है। ओ, इसमें चल नहीं पाते। ठीक है, थैंक यू। तो इधर रख देती हूँ मैं। वाह, टॉप तो उससे तो और अच्छा लग रहा है। देखो आगे वाला दिखाती हूँ। चलो इसको अभी इधर रख देते हैं। नेक्स्ट, ये मेरा पाइजू से मिस दे थे मुझे। तो इसको खोल के देखते। वाह, ये बुक है। और अभी क्या है? वाह, ये तो कलर है। देखो दोस्तों, थैंक यू भाईजू। ठीक है, तो अंकल जी हैं। चलो इसको खोल लेते हैं। वाह, हाय हाय। ठीक है, तुम अभी जाओ मेरा दोस्त। मो देखोगे क्या? ठीक है, देखो, म्याऊ म्याऊ। ठीक है, ये देखो मेरे पापा दे हैं ये वाला। चलो खोलते हैं इसको। अरे ये तो बॉक्स ही है। अरे ये तो पेपर है। ये ड्राइंग पैड है। ये है ड्राइंग टैबलेट। ये देखो, इसमें पूरा देखो, जैसे कि A B 1 2 पिक्चर सब बना पाते हैं। थैंक यू पापा। तो मैं इसको निकाल ली हूँ। ये देखो, अभी हम इसको पापा की स्पेलिंग लगा के दिखाती हूँ। P, सॉरी, P A P A, पिए पापा। अब इसको मामा दिखाती हूँ। M A M A, मामा। रुको, आप मामा पापा को एक सरप्राइज दूंगी। तो मैं एक हार्ट बना देती हूँ, और नीचे भी एक हार्ट। पापा, मामा,
कितना अच्छा है ना। देखो मैं बहुत बहुत सुंदर से मेरी बेटिया लिखी। थैंक यू। वेलकम। रुको मैं और कुछ लगा के दिखाता हूँ। इसको पेन तो रख दूँ। ठीक है दोस्तों, मैं इसको रख देती हूँ। हाँ, देखो ये मैं रखती है वाला। ये देखो मैं इसको, चलो सब तो खत्म हो गया। हाँ देखो, मेरा जब जो चैनल अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लेंगे। हाँ, और हाँ पता है लुई लाइफस्टाइल में पूरा की पूरा जो लुई लाइफस्टाइल में सब्सक्राइब नहीं किए हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। थैंक यू। मैं गिफ्ट के